सन 2024 के डेटा के मुताबिक लाइट कमर्शियल ट्रक और हैवी कमर्शियल ट्रक 24% ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड जो दुनिया भर में पैदा होता है वो कॉन्स्टिट्यूट करते हैं। अब इसको इलेक्ट्रिक में बदलने का प्लान है ताकि इस परसेंटेज को कम किया जाए। प्लान ये है कि 2026 तक रोड्स पे तकरीबन 3.5 लाख ट्रक होंगे और इसके ऊपर तेजी के साथ काम जारी है, लेकिन 3 मसाइल इसके राह में रुकावट है। नंबर 1, 2 से 3 गुना ज्यादा कीमतें इलेक्ट्रिक ट्रक की, इलेक्ट्रिक चार्जर की अनअवेलेबिलिटी हर जगह पे, बैटरी टाइमिंग और चार्जिंग टाइमिंग। इन 3 चीजों के ऊपर अगर काम ज्यादा तेजी के साथ होगा तो 2030 तक ये एक्सपेक्टेड है कि कार्बन डाइऑक्साइड में लाइट कमर्शियल व्हीकल और हैवी कमर्शियल व्हीकल की जो परसेंटेज है वो तकरीबन 10 to 15% रह जाएगी।